जो तूने मेरी फुर्सत दी, इश्क में इतनी हरकत दी, इश्क में इतनी बरकत दी, कि तूने क्या किया। फिरू अब मारा मारा मैं, चाँद से बिछड़ा प्यारा मैं, दिल से इतना क्यों हारा मैं, कि तूने क्या किया।
फिलहाल हम इस प्रोग्राम का आगाज करेंगे। एक जो है वो इंस्ट्रूमेंटल से स्टार्ट करते हैं। हमारे जो टीम के जो ये म्यूजिशियंस यहाँ पर मौजूद हैं, अशफाक हुसैन, मैं चाहूंगा हमारे भाई प्यारे से भाई जो कि यहाँ पे मौजूद है, उनकी पूरी टीम यहाँ मौजूद है। एक दफा जोरदार आप लोगों की तालियां। फिलहाल आप सबकी जोरदार तालियों में पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम जो कि हमारे दरमियान यहाँ पर मौजूद है। आप लोग बहुत एंजॉय करेंगे, बहुत तफरी करवाएंगे, मजा करवाएंगे आप लोगों को। फिलहाल द वन एंड ओनली मिस्टर अशफाक हुसैन के लिए जोरदार तालियां प्लीज। चाहे तो शोर भी कर सकते हैं क्योंकि आपको सारा हमारे अशफाक भाई के साथ साथ जो आईटी में बिजी हैं। अशफाक हुसैन भाई एंड ऑल टीम मेंबर्स के लिए जो ताकि सही बातें होते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा मुबारकबाद मेरी तरफ से आपकी पूरी मैनेजमेंट को, मुश्तबा को और उनकी पूरी मैनेजमेंट को। पहले मैं चाहूँगा कि जो लोग दोबारा से जिनके हाथ फ्री हो गए हैं वो ज़रा इनके लिए ताली बजाने। सच गुड मैनेजमेंट। हमने बहुत क्लोज पे गए हैं लेकिन बहुत अच्छा मैनेज करता है। बिफोर आई स्टार्ट्स आई जस्ट वांट टू टेल यू समथिंग कि द कवाली इज़ ऑल अबाउट लिरिक्स। और ये एटमॉस्फेयर ऐसा है कि मैं कोई फॉर्मल गुफ्तगू नहीं करूँगा। हम लोग बीच समंदर में हैं, बड़ा कैजुअल माहौल होना चाहिए। कवाली का वो सूफी सेंस है, आप लोगों को बताइए। लेकिन आजकल कवाली नाइट्स बहुत ट्रेंडिंग में है, तो जो आप सुनते हैं अल्लाह रसूल के जिक्र की बात, वो कवाली म्यूज़िक में गज़ल कहते हैं उसको, वो कवाली बेसिकली नहीं है। तो जो ट्रेडिशनल स्टाइल है कवाली का, हम उससे शुरू करेंगे और फिर उसके बाद अगर कोई फरमाइश कुछ सुनना चाहें तो आई ट्राई माई लेवल बेस्ट टू फुलफिल इट। और इंशाल्लाह साथ साथ फूड भी इंजॉय करें और कवाली भी। हम शुरू करते हैं एक हम्द से, संग बाय नुसरत फतेह अली खान साहब। तेरे ही नाम से हमने इस सवारी को आपके लिए मुख्तस कर दिया और अल्लाह के हुक्म से इसका चलना है, अल्लाह के हुक्म से इसका लंगर अंदाज होना है। ये कुरान में अल्लाह ने कहा है, हम उसी सवारी में हैं। तेरे ही नाम से हर इब्तिदा है, तेरे ही नाम तक हर इंतहा है। तेरी हमदो सना अल्हम्दुलिल्लाह कि तू मेरे मोहम्मद का खुदा है।
अल्लाह ओ अल्लाह ओ अल्लाह सिदरतुल मुंतहा सब मुसलमान बैठे सब मिलके गाएंगे तो कुजा मन कुजा पढ़ेंगे सिदरतुल मुंतहा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा सब कलमा वो है मिलके पढ़ लीजिए तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा या मोहम्मद मुस्तफा तू कुजा मन कुजा दस्तार बांधे हुए बाबा इश्क तू मैं तेरे चार तू असल में दुआ हमें जिंदगी दो ऐ उम्र वालो आप इस तरह तो होश उड़ाया न कीजिए आप इस तरह तो होश उड़ाया न कीजिए जो मंसार के सामने आया न कीजिए काल काल दिल को दर्द दे दो ऐ उम्र वालो काल दिल को डालो हमें दर्द दे दो ऐ उम्र वालो आधी लाइन आओ संभालो जरा सिर्फ हारमोनियम और आप लोगों की आवाज संभालो जरा दिखाओ ना हंस हंस के सुनो जिनका दुनिया में हसीनों पे हमको भरोसा नहीं जहाँ तुमने चेहरे से वही अहले दिल को खुदा के लिए हम पे डोरे न डालो डेमोस्ट्रेशन ऑफ सारेगामा पाधानीसा मोस्टली नुसरत फतेह खान साहब थे बट उनका फुट स्टेप्स को फॉलो करते हुए सारेगामा पाधानीसा डेमोस्ट्रेशन
इश्क में इतनी बरकत थी, इश्क में इतनी बरकत थी कि तूने क्या किया। फिर अब मारा मारा मैं चांद से बिछड़ा तारा मैं, दिल से इतना तू हारा मैं कि तूने क्या किया। ये सारी दुनिया से गिर के आया हूँ तेरे हारा किया। बिछड़ा तारा दिल से इतना तू हारा मैं कि तूने क्या किया। ये सारी दुनिया से गिर के आया हूँ तेरे हारा किया। तूने क्या बदल का राज तूने क्या किया, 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 तूने क्या किया। तरफ भी मगर